أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد آج کا جو درس ہے اس کی یہ پہلی نشست ہے آپ نے اشتہار میں موضوع دیکھا ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی کتاب میں غور و فکر کرنا اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ قرآن مجید میں جو اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان کی ہیں ان مثالوں کو سمجھنا جو ہم باتوں باتوں میں مثالیں دیتے ہیں نا یہ ہر زبان میں ہیں اردو زبان میں انگریزی زبان میں عربی زبان میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں ہر زبان میں ہیں جس میں ہم مثال دیتے ہیں ایک فطری بات ہے یہ انسان جو آپس میں کلام کرتا ہے باتوں کو سمجھانے کے لیے جو مختلف پہلو مختلف اسالیب جو اختیار کرتا ہے اس میں مثالیں دینا یہ بھی ایک اسلوب ہے اس لیے کہ انسان گفتگو کے دوران جو مثالیں بیان کرتا ہے اس سے بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے دل میں بات بیٹھ جاتی ہے اور اس پس منظر میں اگر دیکھیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہے کیونکہ قرآن مجید ایک سنجیدہ کتاب ہے اللہ کی کتاب ہے ہماری نجات کے لیے اتاری گئی ہے ایسے میں اللہ تعالیٰ نے جو پیغام جو باتیں اس میں کہی ہیں ہم کو سمجھ میں آ جائیں اس کے لیے جو اللہ نے کئی اسلوب اختیار کی ہیں اس میں سے ایک مثالیں بھی تاکہ کل قیامت کے دن ہمارے پاس کوئی عذر نہ ہو کوئی چھوٹ نہ ہو کوئی یہ نہ کہے کہ قرآن مجید کا پیغام سمجھ میں ہی نہیں آیا ایسا نہیں ہے کہ قرآن نے صرف مثالوں سے بات سمجھائی ہے اور بھی اسالیب ہیں ایک اسلوب مثالوں کا ہے مثالوں کا معاملہ تو آج کی جو ہماری نشست ہے آج کا ہمارا جو درس ہے وہ چار حصوں میں منقسم ہے چار نشستیں ہوں گی اس میں یہ پہلی نشست ہے اس میں امثال القرآن کا ایک تعارف اس کی اہمیت یعنی کتنی عظیم چیز ہے یہ قرآن مجید کا ایک بڑا حصہ ہے یہ ایک بڑا حصہ اس کی اہمیت بتانے کے لیے میں آپ کو کچھ باتیں بتاتا ہوں انشاءاللہ قرآن مجید میں آپ جب سادے انداز میں پڑھتے ہیں معنی کے بغیر بھی ایسی بے شمار مثالیں آئی ہوں گی آیتیں آئی ہوں گی وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ آئی ہوں گی نا اس طرح کی آیتیں بکثرت آیتیں ہیں قرآن مجید میں اس طرح کی جس میں امثال القرآن کی اہمیت معلوم ہوتی ہے مثال کے طور پر آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے سورۃ الزمر میں بیان فرمایا وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جتنی مثالیں ہو سکتی ہیں ایک انسان جسے سمجھتا ہے چاہے وہ مثالیں انسان کی عمر اس کی عقل کے اعتبار سے ہو کوئی آدمی بہت پڑھا لکھا ہے کوئی آدمی کچھ پڑھا لکھا ہے کوئی شہر کا ہے کوئی دیہات کا ہے کوئی بہت بڑا کاروبار ہے شہر میں رہتا ہے کوئی کھیتی باڑی کرنے والا آدمی ہے کوئی بہت منصب دار آدمی ہے کوئی اس کا ایک غلام ہے سبوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان کر دی من کل مثل مقصود کیا ہے مقصود ایک لذت لینا نہیں ہے کہ جو ہے مطلب کتنے پیرائے میں بات بیان کی گئی کتنے شکلوں میں بات بیان کی گئی ہے مقصود یہ ہے کہ آدمی اس سے نصیحت حاصل کرے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ پر سورۃ العنکبوت میں بیان فرمایا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ
सूरतुल अनकबूत में अल्लाह ताला ने कुफ्र की, तौहीद की, जन्नत जहन्नम, नेक लोगों के साथ क्या मामला होगा, बुरे लोगों के साथ क्या मामला होगा, जो लोग अल्लाह के लिए करते हैं उनके साथ क्या मामला, जो अपनी ज़ात के लिए करते हैं उनके लिए क्या मामला, इन सब चीज़ों को अल्लाह ने मिसालों से बयान फरमाई। अल्लाह ने कहा हम ये मिसालें इसलिए बयान कर रहे हैं ताकि इल्म रखने वाले, अक़ल रखने वाले उसे समझ सकें। यानी अल्लाह ने जो सलाहियतें अता की हैं उन सलाहियतों से उन मिसालों को समझें और नतीजे तक पहुँचें कि क्या बात कही जा रही है। अल्लाह सुबहान व तआला ने इस तरह की मिसालें, इस तरह की बातें कई जगह पर बयान फरमाई। सूरतुल हश्र देखिए, सूरतुल हश्र में अल्लाह ताला जो अल्लाह के दीन के मुकाबिल खड़े होते हैं उन्हें कैसे नेस्त नाबूद करता है, कैसे ख़त्म करता है अल्लाह ताला उनको, और जो अल्लाह के रास्ते पर हैं अल्लाह उन्हें कैसे मजबूती अता करता है, उसको समझाए रब्बुल आलमीन। आखिर में अल्लाह ने कहा वतिल्कल अमसाल नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफक्करून, हम लोगों के लिए मिसालें बयान करते हैं ताकि लोग तफक्कुर से काम लें। किससे काम लें, किससे काम लें, तफक्कुर। क्या मतलब है तफक्कुर का? तफक्कुर का मतलब ये होता है कि किसी एक वाक़े को रखकर, एक बात को रखकर उसके हर पहलू पे गौर करना, हर पहलू पे, एक पहलू पे नहीं, हर पहलू पे गौर करेंगे तब जाके बात समझ में आ जाएगी कि हाँ ऐसी बात है। तो अल्लाह ने कहा वतिल्कल अमसालु नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफक्करून। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के रसूलुल्लाह तक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितने भी अंबिया आए अल्लाह ताला ने सभी अंबिया को जो वही नाजिल की कि ताकि अपने कौम के लोगों को जाके समझाएं, उसमें का एक बड़ा हिस्सा अल्लाह ने हर नबी को मिसालें भी बयान फरमाई कि अपने अपने कौम को ऐसी ऐसी मिसालें देके समझाओ। हर नबी को अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान में बयान फरमाया वकुल्लन ज़रबना लहुल अम्साल, वकुल्लन ज़रबना लहुल अम्साल, वकुल्लन तब्बरना ततबीरा। जितने भी कौमें हैं, ये जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है सूरह फुरकान की, इससे पहली वाली आयतें उठा के देखो आप, नूह अलैहिस्सलाम, सालेह अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, इन सब के अक़वाम को, इन सब के कौमों को अल्लाह ताला ने तीन चार आयतों में समेट दिया है, उनके एक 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 मसाला बयान करके उनकी कौमों का जिक्र किया अल्लाह ताला ने। उसके बाद अल्लाह ने कहा हमने इन सब को हिला करने से पहले बात को अच्छी तरह समझा दिए थे और हमने मिसालें भी दे के समझा दिए थे, और कुल्लन ज़रबना लहुल अमसाल। इसकी अहमियत बता रहा हूँ मैं आपको। कुरान मजीद पढ़ते वक्त जब किसी बात को अल्लाह ताला मिसाल से समझाते हैं तो गौर व फिक्र करना चाहिए कि वो असल मिसाल क्या है और किस बात के लिए कौन सी बात समझाई जा रही है। सब्र चाहिए, समझना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मुसलमान एक काफिर में जो फ़र्क किया है इस मिसालें बयान करने के मसले को भी लेके अल्लाह ने बयान किया कि कुफार का मसला ऐसा होता है मिसालें दे के समझाते हैं तब भी उनके कुफ्र में ही इजाफा होता है, समझते ही नहीं, इतना खोल खोल के एक मिसाल दे के समझाते हैं फिर भी वो बात समझ में नहीं आ रही उनको, फिर भी हठधर्म बने हुए हैं। अल्लाह ताला ने सूरतुल इसरा में बयान फरमाया वलकद सर्रफना फी हादल कुरआनी लियज़्ज़करू, वलकद सर्रफना फी हादल कुरआनी मिन कुल्ली वलकद सर्रफना फी हादल कुरआनी लियज़्ज़करू वमा यज़ीदुहुम इल्ला नुफूरा। यानी हमने इनको कुरान मजीद में हर बात को हर पहलू से बयान किया, हर तरह से समझाया, लेकिन ये बस अल्लाह ताला के दीन से नफरत ही करते रहे। किस में इजाफा हुआ? नफरत ही में इजाफा हुआ, दूर भागने ही में इजाफा हुआ। वमा यज़ीदुहुम इल्ला नुफूरा, इसमें नफरत, इससे दूर भागना, इससे बेजार होना। यानी अल्लाह ने हर पहलू से समझाया कि अल्लाह के दीन को कबूल करने में और अल्लाह के दीन को ना कबूल करने में कैसी बात है, उसको मिसाल से समझाया अल्लाह ताला ने। कुरान की बात कैसे असर करती है और किस पर असर नहीं करती है मिसाल से समझाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। वो मैं इंशाल्लाह मैं मगरिब के बाद बताता हूँ आपको कैसे करके। तो इसके बावजूद भी वमा यज़ीदुहुम इल्ला नुफूरा, अल्लाह ने सूरह इसरा में बयान फरमाया वलकद सर्रफना लिन्नास फी हादल कुरआन मिन कुल्ली मसल फअबा अक्सरुन नास इल्ला कुफूरा। हमने लोगों के लिए कुरान मजीद में हर तरह की मिसालें बयान की।
एक मिसाल उसके लिए जो बड़ा आदमी है, एक मिसाल उसके लिए जो नौजवान है, एक मिसाल उसके लिए जो जो अभी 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 समझों से आई है, वो भी समझ ले सकता है। यानी हर हर शख्स के लिए, कोई ये नहीं कह सकता कि मुझे ये बात समझ में नहीं आती। सबों के लिए, सबों के लिए आपको ये बात इस मिसाल से समझ में नहीं आती, लेकिन इस मिसाल से समझ में आ जाएगी। ये बात आपको उस मिसाल से समझ में आ जाएगी, ये बात आपको उस मिसाल से समझ में आ जाएगी। यानी कुरान मजीद ने मिन कुल्ली मसल कहा, हर तरह की मिसालें अल्लाह ने बयान की, लेकिन फ़अब अक्सर उन्नास इल्ला कुफूरा, अक्सर लोगों का मामला क्या है, अल्लाह की बातों को इनकार करना और कुफ्र ही को कबूल करना। इसके बावजूद भी तो अल्लाह ताला ने जो मिसालें बयान की हैं, बस एक जिसे बोलते हैं ना, एक दिलचस्पी, एक शौक़ कि बात को कैसे कैसे समझाया जा रहा, नहीं बल्कि इंसान पर हुज्जत कायम हो रही है, उज़र नहीं है अल्लाह के यहाँ उसके लिए, गोया कि नसरुल्लाह सलामा। ये कहीं ना कहीं हमारे ऊपर भी जिम्मेदारी आती है कि हम उसको इसे समझाएं। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुल कहफ में, वलकद सर्रफना फी हाज़ल कुरआन लिन्नास मिन कुल्ल मसल वकान अल इंसान अक्सर शयइन जदला, हमने इंसान को, इंसानों के लिए, लोगों के लिए हर तरह की बात मिसालों से समझाए हैं, और हर तरह की मिसालों से समझाए हैं, हर तरह की मिसालों से। लेकिन इंसान क्या है, झगड़ालू, यानी पूरी बात आने के बावजूद भी फिर भी झगड़ते रहता है, फिर भी एक उलझन सी बताता है, फिर भी कहता है कि नहीं मुझे बात वाजे नहीं हो रही, फिर भी कहता है कि नहीं ऐसे और ऐसे, फिर भी कहता है कि नहीं मेरा मुआशरा, मेरा समाज ऐसा कहता है, हमारे घर में ऐसा होता है, मैं ऐसा समझता हूँ। सुभान अल्लाह अज़ीम, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरतुर रूम में, وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا مُبْطِلُونَ। यानी यही मामला, यही मामला हमेशा के लिए यही बात है। कितने भी अच्छे अंदाज में, अच्छे पैराए में समझाएं, वाजे वाजे करके समझाएं, फिर भी अंबिया के साथ ये लोग ऐसे झगड़ते हैं कि भाई तुम तो एक, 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 एक जो है मतलब बातिल दीन पर हो, नहीं तुम गलती पर हो, लेकिन तुम्हारी बात अभी भी वाजी नहीं हुई। इस तरह की कलिमात अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान मजीद में मिसालों को जो बयान किया है, इतनी कसरत है मिसालों की, इतनी कसरत है, इसकी इतनी अहमियत है। मैं आपको एक हदीस बताता हूँ, इससे अंदाज़ा होगा आपको। एक हदीस मुबारका है जो हाफिज़ इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह के, जो सही है ना, सही इब्न हिब्बान हदीस की किताब, सही इब्न हिब्बान और अल मुस्तदरक अल सहीहैन इमाम अबू अब्दुल्ला अल हाकिम की रहमतुल्लाह, उसमें यह हदीस मौजूद हैं, और यह हदीस सनदन सही है। इमाम हाकिम ने भी सही कहा, अबू अब्दुल्ला ज़हबी रहमतुल्लाह ने भी सही कहा, और शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह ने भी इसको सही कहा, इस हदीस को असिलसिला सहीहा में। अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो पिछली कौमें थी ना, जो पुराने ज़माने में जो कौमें थी, अल्लाह के रसूल से पहले के जो अंबिया थे उनकी जो कौमें थी, उस वक्त अल्लाह ने जो किताबें नाजिल की कि कान अल किताबुल अव्वल, जो पिछली किताबें हैं तौरात इंजील वगैरह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन्ज़िला मिन बाबिन वाहिदिन वअला हर्फिन वाहिदिन, पिछली सारी किताबें एक ही अंदाज में नाजिल होती हैं, एक ही उसलूब में एक ही शक्ल, एक ही उसलूब। हम बोलते हैं ना किसी का अंदाज एक ही रहता है, कोई एक शख्स 10 अंदाज में समझाता है, होता ही नहीं ऐसे। जैसे एक उस्ताद क्लास में कैसे पढ़ाते हैं, आते हैं क्लास में और पढ़ाना शुरू कर देते हैं, एक उस्ताद पढ़ाते हैं, फिर बोर्ड का भी इस्तेमाल करते हैं, फिर दरमियान में मिसालें देते हैं, फिर जो है तलबा को जो है जो और दीगर सब्जेक्ट होंगे उसको भी रख के मिसालें देते हैं, कभी बाहर लेके जाके समझाते हैं, तो बात अच्छी तरह समझ में आती है ना। एक मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पिछली जो आसमानी किताबें हैं, कान अल किताबुल अव्वलु उन्ज़िला मिन बाबिन वाहिद, एक ही अंदाज की सारी बातें, वअला हर्फिन वाहिद, उसकी किराद भी एक ही तर्ज की होती थी। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व उन्ज़िला अल कुरआनु मिन सबअति अबवाबिन, कुरान मजीद की जो बातें हैं, जो पैगाम है कुरान मजीद का, कुरान मजीद का जो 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 उसमें जो माना मफहूम, उसकी जो बातें हैं ना, उसका जो कलाम है ना, उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 7 शक्लों में बयान किया। कितनी? 7 शक्लों में।
वाला सबआति अहरुफ, और सात हरूफ उसकी किरात की जो अंदाज शक्लें हैं। तो ये सात अबवाब क्या मतलब इसका? अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जाजिरुन आमिरुन हलालुन व हरामुन व मुहकमुन व मुतशाबिहुन व सातवीं चीज क्या होगी? आज का मौजू क्या है हमारा? अमसालुल कुरान। कहा कि वह अमसालुन व अमसालुन, यानी अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो कुरान मजीद नाजिल किया है उसमें की बातें, उसमें कलाम ऐसा भी है जिसमें एक तरह से डांट है, झिझोड़ा जाता है, वाइद वाइद सुनाई जाती है, बात वही है। और अल्लाह सुबहानहू व तआला ने बहुत सारे अवामिर नाजिल किए कि ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो, कई चीज़ों से रोका रब्बुल आलमीन ने कि ऐसा मत करो ऐसा मत करो। वह हलाल व हरामुन, बहुत सारी आयतें ऐसी हैं जिसमें हलाल कि अल्लाह ताला ने जो चीज़ें हलाल की हैं उसको बयान किया, जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम की हैं वो कुछ हैं उसको भी अल्लाह ने बयान किया। कुरान मजीद का बेशतर हिस्सा वो है जिसमें बात वाज़े है। वाज़े किस माने में? कि हलाल हराम, ये सिद्क ये सच्चाई, ये झूठ, ये तौहीद ये शिर्क, ये जन्नत ये जहन्नम, ये इनके हुकूक ये इनके हुकूक। वह मुतशाबिहुन, कुछ आयतें ऐसी हैं जिसका माना मफहूम अल्लाह सुबहानहू व तआला ने उसको मख्फी रखा है, जैसे हूर आइन है जन्नत में की जो नियामतें हैं, जहन्नम की जो अजाबात हैं, हशर की गैबियात जिसे हम कहते हैं, उसकी वाज़ह तस्वीर क्या है वो हमारे सामने नहीं है, लेकिन जो बातें हैं बहुत वाज़ह हैं, लेकिन उसकी तस्वीर क्या है हकीकी वो उसी वक्त देखने को मिलती है। अल्लाह ने फिलहाल हमारे सामने उसको नहीं रखा है। जिनको हम नहीं देख सकते, मलाइका को हम नहीं देख सकते, वह हवा को महसूस करते हैं लेकिन देख नहीं सकते हैं। तो कुरान मजीद की जो वो बातें हैं जो मुतशाबे हैं, और कहा वह अमसालुन अमसालुन, यानी इन सात में से अमसाल को भी बयान किया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मतवाज़े हो गया आपको? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुरान मजीद में जो भी अवामिर हैं, जिन चीज़ों का हुक्म दिया गया है, कहा कि उस पर अमल करो, उस पर अमल करो। इअमलू मा उमिर तुम भी फ़फ़अलू मा उमिर तुम भी, जिसका अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है उसको उस पर अमल करो। वन्तहु अम्मा नुहीतुम अन, जिससे रोका गया है उससे रुक जाओ। फ़अहिल्लू मा अहल्लहुल्लाह मा अहल्लहु, अल्लाह ने जिसे हलाल किया उसे हलाल समझो, जिसे हराम किया उसे हराम समझो। और कहा फ़अतबिरू बिअम्थालिही, कुरान मजीद में जो मिसालें अल्लाह ने बयान की हैं उन मिसालों को रख करके इबरत हासिल करो, नतीजे तक पहुँचो कि इस मिसाल से क्या बात समझाई जा रही है, किस बात की तरफ दावा दी जा रही है इस मिसालों के ज़रिए से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुहकम हैं उस पर ईमान लाओ, जो मुहकम हैं उस पर अमल करो, जो मुतशाबे हैं उस पर ईमान लाओ, और कहो कि कुल्लु मिन इंदि रब्बिना, ये सब सारी चीज़ें हमारे रब की तरफ से हैं। इससे अंदाज़ा लगा रहे हैं अमसालुल कुरान की कितनी अहमियत है। लेकिन कुरान मजीद के जो पैगामात हैं जिसको सात शक्लों में अल्लाह ने बयान फरमाया है उसमें का एक बड़ा हिस्सा अमसालुल कुरान है। इससे अंदाज़ा लगाइए आप। तो कुरान मजीद में जहाँ भी मिसालें आती हैं उस पर खूब गौर व फिक्र करना चाहिए। अभी मैंने एक आयत करीमा पढ़ी आपके सामने सूरतुल अनकबूत की, वतिलकल अमसाल नज़रिबुहा लिन्नास वमा यअक़िलुहा इल्लल आलिमून, कि हमने ये मिसालें बयान की लोगों के लिए, इसको कौन जानते हैं, इसको अक़ल रखने वाले इसको कौन समझते हैं? अहले इल्म। अल्लाह ने क्या फरमाया? यानी अहले इल्म, अहले इल्म जिनको अल्लाह ने इल्म दिया अक़ल दी वो इन मिसालों को समझते हैं। क्या मतलब है इसका? यानी जो उसको समझता है गोया कि उसे उसको उसका इल्म मिलता है, वो गोया कि साहिब इल्म आदमी है। जिसे वो चीज़ समझ में नहीं आ रही है गोया कि वो साहिब इल्म नहीं है। ये मतलब नहीं है कि वो आठ साल मदरसे में पढ़ेगा तो वो ही समझेगा। आप भी मेहनत करेंगे, वरना इस मौजू को हम किसी मदरसे में जाके रखते, यहाँ रखने का क्या मतलब है? हम भी सब्र के साथ बैठेंगे समझेंगे तो बात बहुत अच्छी तरह समझ में आएगी। एक जगह नहीं समझ में आएगी लेकिन वही बात यहाँ मिसाल से बयान की जा रही है वहाँ समझ में आ जाएगी, फिर दीगर बातें भी समझ में आ जाएंगी। तो ये जो सूरतुल अनकबूत की आयत है, इस आयत करीमा की तफसीर में एक कदीम आलिम दीन है अब्दुर्रहमान इब्न अबी हातिम अर्राज़ी, बहुत अजीम आलिम दीन है,
327 हिजरी सन वफात है उनका। उनकी जो तफसीर है तफसीरुल कुरान अलअज़ीम, इस आयत करीमा की तफसीर में उन्होंने अपनी सनद से एक बात नकल की है। एक साहिब हैं तबे ताबेईन हैं, ताबेईन के बाद उनका दौर आता है तबे ताबेईन, उनका नाम है सईद इब्न सिनान, लेकिन कुनिया से मशहूर हैं अबू सिनान, उनके वालिद के नाम पर ही कुनियत है उनकी। वो कहते हैं कि मैं हमारे उस्ताद जिनका नाम है अम्र इब्न मुर्रा, क्या नाम है, अम्र इब्न मुर्रा, हमारे उस्ताद अम्र इब्न मुर्रा जो के एक ताबेईन हैं, सिगार ताबेईन में शुमार होता है उनका, 118 हिजरी सन वफात है, कुतुब सित्ता की सभी किताबों में उनकी मरवियात हैं, अबू अब्दुर्रहमान अम्र इब्न मुर्रा, बहुत नेक बहुत सालेह बहुत जाहिद इंसान, इतने अल्लाह वाले, इतना ताल्लुक उनका अल्लाह से कि इमाम शुबा इब्न हज्जाज रहमतुल्लाह कहते हैं कि मा रई तो अम्र इब्न मुर्रा फी सलातिन इल्ला ज़नंतु अन्नहु ला यनफतिलु हत्ता युस्तजाबुला, मैंने अम्र इब्न मुर्रा को जब भी नमाज पढ़ते हुए देखा मेरा गुमान यही होता था, मेरा यकीन यही होता था कि नमाज में सलाम फेरने से पहले पहले इनकी नमाज कबूल हो जाएगी, इतनी गहराई होती थी उनकी नमाज में। तो अम्र इब्न मुर्रा रहमहुल्लाह कहते हैं कि मा मररतु मिन आयतिन फी किताबिल्लाह ला अअरिफुहा इल्ला अहज़ननी, मैं जब कुरान पढ़ता हूं किसी आयत से मेरा गुजर होता है और उस आयत को मैं नहीं समझता हूं तो मैं बहुत गमगीन हो जाता था, मैं दुख होता था मुझे। क्यों दुख होता था मुझे? इसलिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अल-अनकबूत में वो तिलकल अमसाल नज़रिबुहा लिन्नास वमा याकिलुहा इल्ला आलिमून, कि इसको अहले इल्म ही समझते हैं और मैं नहीं समझ रहा हूं तो मैं दुखी हो जाता था कि देखो मेरा शुमार उन आयत उस आयत में नहीं है। उस आयत में जिन लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि ला याकिलुहा इल्ला आलिमून, मैं उसमें से नहीं हूं, क्यों मुझे याद समझ में नहीं आ रही, फिर समझने की कोशिश करते, ये माना उसका। बात वाजी है आपको? तो कुरान मजीद की जो मिसालें हैं उन्हें बगौर पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। कुरान मजीद में जो मिसालें बयान की गई हैं अहले इल्म ने उसको एकजा किया, वो तकरीबन 41 मिसालें हैं। कितनी? 41 मिसालें, 40 पर एक। ये वो आयतें जिनमें इसकी सराहत है कि हमने मिसाल दी, यानी हम मिसाल दे रहे हैं, एक मिसाल दी जा रही है जिसमें इसकी सराहत हो। ضرب الله مثلا, जिस आयत में इस लफ्ज की सराहत हो, इस तरह की मिसालें 40 पर एक। वरना जिसमें इसकी सराहत नहीं है इस लफ्ज की लेकिन मिसालों के जरिए से बात बयान की गई है वो तो बहुत है। अहादीस में भी मिसालें बयान की गई हैं और उसकी तादाद भी बहुत है, बहुत, इतनी बहुत, इतनी बहुत, इतनी तादाद है उसकी कि एक हदीस की किताब है मुसनद अहमद, मारूफ, कौन नहीं जानता बताइए, इमाम अहमद बिन हम्बल को रहमहुल्लाह, उनकी जो मुसनद अहमद है उसमें अब्दुल्लाह इब्न अम्र इब्न अल-आस मुकसरीन में से हैं, यानी बकसरत रिवायात हैं आपकी, रज़ी अल्लाह अन्हुमा, 63 हिजरी सन वफात है उनका, उनसे उनका एक कौल मिलता है, काबिल गौर है। इस ये जो कौल मिलता है जिस सनद से, उस सनद से मुतालिक बाज़ अहले इल्म ने कलाम किया, लेकिन दुरुस्त यही है कि ये हसन दर्जे की रिवायत है, इसलिए कि इस सनद में एक रावी हैं जिनका नाम है अब्दुल्लाह इब्न लहिया अल-हज़रमी, उलमाए मिस्र में से हैं, उलमाए मिस्र में से, 170 पर 4 हिजरी सन वफात उनका, बहुत पुराने, 170 पर 4 हिजरी में इंतकाल हुआ तो 160 पर 9 हिजरी में उनका मकतबा जल गया, अल्लाह अकबर, किताबें पूरी जल गईं। तो उसके बाद उनकी जो रिवायतें हैं उसमें वो खलत मलत का शिकार हो गए वो। तो अहले इल्म ने कहा कि जो भी 160 पर 9 से पहले उनसे सुने हैं उनकी रिवायतें सही हैं, बाद में नहीं। तो इस सनद में उनसे रिवायत करने वाले जो साहिब हैं उनका नाम है इसहाक इब्न ईसा अत्तब्बा, इसहाक इब्न ईसा अत्तब्बा, 214 हिजरी सन वफात है उनका। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह की एक किताब है जो इलल से मुताल्लिक है, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह, मेरे पास है वो मौजूद अल्हम्दुलिल्लाह, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह कहते हैं कि इसहाक इब्न ईसा तब्बा ने मुझसे कहा कि मैं 160 पर 4 हिजरी में मुलाकात किया उनसे। कब? और इनकी किताबें कब जली?
160 पर 9 हिजरी को, 200 नहीं 160 पर 9 हिजरी को, और मुलाकात की 160 पर 4 हिजरी को। तो ये किताबें जलने से पहले ही उनकी रिवायत थी, बकिया सारे रिजाल तो इस रिवायत के सिका हैं इनके अलावा। अच्छा, अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस क्या कहते हैं रजी अल्लाह अन्हुमा, कहते हैं कि अकलतु अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्फ मसल, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 मिसालें याद की हैं। कितने? 1000, अल्फ मसलिन, 1000 मिसालें। कौन कौन कह रहे हैं? अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, हाफिज इब्न कसीर रहमहुल्लाह सूरत अल अनकबूत की जो आयत है ना, وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن کثیر کہتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کی روشنی میں عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کی عظمت, ان کی منقبت, ان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے, کیونکہ اللہ نے کہا کہ لا يعقلها الا العالمون, دیکھو انہوں نے اللہ کے ذل سے 1000 مثالیں سمجھی, کہا کہ عقلتو, 1000 مثالیں سمجھی, تو اس کا مطلب یہ کہ یہ اس آیت کریمہ میں ان کا شمار ہے, یعنی ان کی اس آیت کریمہ کی روشنی میں شمار ہے کہہ رہا ہوں, اس آیت کریمہ کی روشنی میں ان کی فضیلت معلوم ہوتی ہے, 1000 مثالیں یاد کی, سبحان اللہ۔ قدیم علماء میں حافظ ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ, امام ابو عیسیٰ معروف, سنن ترمذی ہے نہیں, اس میں جیسے ابواب الصلاح, ابواب الزکاة, ابواب الطہارہ ہے نہیں, ویسے ابواب الامثال عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ نے جو باتیں بتاتے ہوئے مثالیں بیان کی اس کو جمع کیا انہوں نے, 40 حدیثیں لے کر کے آئے, لیکن آغاز کیا انہوں نے۔ اس کے بعد بھی کئی ایک اہل علم ہیں, امام رام ہرمزی رحمہ اللہ کی بھی کتاب ہے کتاب الامثال, امثال الحدیث کے نام سے, پھر اہل علم نے اس پر بہت کام کیا۔ بہرحال یہ امثال القرآن کی اہمیت سے متعلق نشست تھی انشاءاللہ۔ اس کے بعد جو ہم امثال القرآن کہتے ہیں نا, امثال, اس کا کیا معنی ہے اس کا عربی زبان میں, وہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اس کے بعد کی نشست میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک۔